ये पेशेंट वेंटिलेटर पर है और ऐसे पेशेंट्स में वीएपी यानी वेंटिलेटर एसोसिएटेड न्यूमोनिया का रिस्क काफ़ी ज़्यादा होता है। मैम, वेंटिलेटर पर इतने पेशेंट्स में इन्फेक्शन हो जाता है, इसे कंट्रोल कैसे करते हैं? देखिए, इन्फेक्शन कंट्रोल के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें फॉलो करनी होंगी। सिंपल है, अगर हम वीएपी बंडल के हर एक स्टेप को सही से फॉलो करें तो इन्फेक्शन का रिस्क काफ़ी कम हो जाता है। सबसे पहला स्टेप है हेड एंड को 30 से 45 डिग्री तक एलिवेट करो ताकि एस्पिरेशन का रिस्क कम हो। नेक्स्ट, रेगुलर ओरल केयर विद क्लोरहेक्सिडीन, इससे बैक्टीरिया कम होते हैं। हॉस्पिटल प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग यूजुअली 8 to 12 आवरली करा जाता है। नेक्स्ट, डेली सेडेशन वेकेशन। पेशेंट को असेस करो कि क्या वो एक्सटुबेशन के लिए रेडी है। जितना कम वेंटिलेटर उतना कम वैप, और जब जरूरत हो तब ईटी ट्यूब का प्रॉपर एसेप्टिक सक्शनिंग करो। सिक्रीशंस को अक्यूमुलेट मत होने दो, उसके साथ सबग्लॉटिक सक्शन भी प्रॉपर करना है।